नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24। मैं हूं प्रत्युष खरे। चांद के बाद हम मंगल पर पांव रखने वाले हैं। बदलते युग में खुद को आधुनिक होने और बड़ी बड़ी सोच वाला मानते हैं, लेकिन मुंबई से आई एक खबर ने हमें सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या वाकई हम 21वीं सदी में जी रहे हैं। मुंबई में एक पति ने अपनी पत्नी का चेहरा और उसका शरीर लोहे के गर्म सलाखों से महज इसलिए जला दिया क्योंकि उसे अपनी पत्नी का फेसबुक इस्तेमाल करना पसंद नहीं था। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। फेसबुक इस्तेमाल करना उस पति को पसंद नहीं था और इसी वजह से पत्नी के साथ ये बुरा सलूक उसने किया। हालांकि पत्नी की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी पति को गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन इस घटना ने एक बार फिर सभ्य कहे जाने वाले हमारे समाज पर सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिलाओं पर ही सारी पाबंदियां क्यों? आखिर कब तक यूं ही चुपचाप सारी ज्यादतियां सहती रहेंगी महिलाएं? सबसे बड़ा सवाल कि आखिर कब बदलेगी हमारी सोच? क्या महज फेसबुक के इस्तेमाल पर कोई पति इस कदर दरिंदगी सकता है? अपनी बीवी को बेदर्दी से गर्म लोहे से दाग सकता है? मामूली सी बात पर सनकी शौहर का ये इंतकाम इंसानियत को शर्मसार कर देने वाला है। दीपक दुबे, मुंबई, न्यूज़ 24। तो सवाल यही कि क्या कोई पति इतना बेरहम हो सकता है कि अपनी पत्नी पर इस तरीके से वो जुल्म करे, और वो भी महज सिर्फ इसलिए कि उसकी पत्नी फेसबुक इस्तेमाल कर रही थी। और इतना ही नहीं, वो पति बच्चों को ये बताता है कि देखो हमने तुम्हारी मां को क्या सजा दी है। मामला काफी यहां पर गंभीर है। हमारे साथ खास मेहमानों का एक पैनल हमारे साथ जुड़ा। हमारे साथ डॉक्टर जयंती दत्ता जी हमारे साथ नहीं है, जो कि मनोवैज्ञानिक है, और मुंबई से हमारे साथ इस वक्त जुड़ रहे हैं नाजिन खत्री, जो कि हिना के वकील हैं, और डॉक्टर रईस खान, ये भी वकील हैं। नाजिन जी, सबसे पहले आपके पास आना होगा। जो मामला दर्ज किया गया है हिना के पति के खिलाफ, हालांकि पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है, कि कौन सी धाराएं उसके खिलाफ लगेंगी, क्या सजा उसे मिलेगी? नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24। मैं हूं प्रत्युष खरे। ब्रेक से पहले हमने बात की मुंबई में एक पति की हैवानियत की, और अब बात दिल्ली की। दिल्ली आई क्रूरता और हैवानियत की एक और खबर ने सबको दहला दिया। आरोपों के घेरे में आई एक सांसद की पत्नी, जिस पर नौकरानी के कत्ल का आरोप लगा। इसके साथ ही नौकरों पर सांसद की पत्नी जागृति सिंह के जुल्म की जो दास्तान निकलकर सामने आई, उसने सवाल खड़े कर दिए हैं कि महिला इतनी बेरहम कैसे हो सकती है। सवाल उठने इसलिए भी लाजमी है क्योंकि सांसद धनंजय सिंह की पत्नी जागृति सिंह खुद पढ़ी लिखी हैं, पेशे से डॉक्टर हैं, लेकिन उन्होंने नौकरों पर जो जुल्म ढाए वो किसी हैवान से नहीं है। सवाल है, जागृति ने ऐसा क्यों किया? उसे जिस तरह की यातना उसे दी गई है, उसकी डॉक्टर्स का कहना है कि अभी उसे ठीक होने में काफी वक्त लगेगा। कई दिनों से उसे खाना नहीं मिला है, कई सारी इंजरीज हैं, और यानी कि अभी लंबा इलाज चलेगा। बहुत सीवियर इंजरियों से जलाया गया है, उसे मारा गया है। जी हमारे साथ वैज्ञानिक डॉक्टर जयंती दत्ता भी हमारे साथ मौजूद है। विनोद, डॉक्टर जयंती, मतलब सोच करके भी हैरानी होती है कि कोई इंसान कैसे तरह का बर्ताव कर सकता है। मतलब जानवरों से भी बुरा सलूक, जैसा कि विनोद बता रहे हैं, डॉक्टर बता रहे हैं कि 20 दिन से खाना दिया गया है, उसे मारा गया, पीटा गया, उसे गर्म से जलाया गया। जो इंजरी है शरीर पर, उसे ठीक होने में भी कितना वक्त लग जाएगा। एक पढ़ी लिखी महिला जो पेशे से डॉक्टर, वो ऐसा कैसे करती है? देखिए, यहाँ पे बात आती है इमोशनल इंटेलिजेंस एंड इमोशनल मैनेजमेंट की। अब इन्होंने अपने घर को एक टेरर चैम्बर बना लिया था, और हर सर्वेंट नमस्कार, आप देखें न्यूज़ 24। मैं हूं प्रत्युष खरे। महाविदाई पर महाकवरेज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 15 नवंबर है, यानी वो दिन जब सचिन ने 1989 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के मैदान पर अपना पहला कदम रखा था। 24 साल पहले सचिन नहीं थे, बल्कि दुनिया का सबसे महान बल्लेबाज सच्चू के नाम से जाना जाता था, क्योंकि 16 साल के छोटे से लड़के ने टीम में अपनी जगह बनाई थी। कैसे सच्चू से सचिन बनने का सफर शुरू हुआ, आइए देखते हैं सच्चू से सचिन में। आपने 24 साल पहले का सचिन तो देख लिया, लेकिन 24 साल बाद का सचिन कैसे मैदान से विदा हो रहा है, आपको दिखाएंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए महाविदाई पर महाकवरेज।
महाविदाई पर महाराज में आपका फिर से स्वागत है। ब्रेक से पहले आपने सचिन के 24 साल पहले की कहानी तो देख ली, लेकिन ठीक 24 साल बाद जब सचिन क्रिकेट से संन्यास ले रहे हैं तो उनकी आखिरी पारी में भी क्रिकेट को लेकर वही जुनून दिखता है। अपने 200वें और अंतिम टेस्ट मैच में सचिन की 74 रनों की पारी इसे साबित कर दिया है। प्रतिद्वंद्वियों ने सलाम किया और देखो झुक के पूरे हिंदुस्तान ने इस्तकबाल किया, मट्टी को माथे में लगाया। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 25 प्रत्युष करें। कल रात जब देश की राजधानी दिल्ली में लोग चैन की नींद सो रहे थे, भूकंप के झटकों से सभी की नींद टूट गई। एक नहीं बल्कि चार भूकंप के झटके आए, वो भी 3 घंटे के भीतर। पहला भूकंप का झटका आया रात के 12:41 पर, जिसकी रिक्टर स्केल पर तीव्रता 3.2 थी। उसके बाद दूसरा झटका जो आया वो आया रात के 1:42 पर, जिसकी तीव्रता थी रिक्टर स्केल पर 3.3। और उसके बाद तुरंत तीसरा झटका आया रात के 1:55 पर, जिसकी तीव्रता थोड़ी सी कम थी 2.8। लेकिन लोग ये समझ पाते कि अब क्या होगा आगे। एक और झटका आता है 3:41 पर, जिसकी तीव्रता रहती है 2.5। यानी कि 3 घंटे के अंतराल के अंदर 4 भूकंप के झटके के लोग गहरी नींद में थे। अचानक से की नींद खुली तो उनको लगा कि ये क्या हो रहा है, धरती हिल रही है। लोग सहम कर अपने घरों से बाहर आ गए और बात करने लगे कि क्या होगा। क्योंकि दिल्ली में इससे पहले भी आपको बता दें कि पिछले 8 महीनों में कम से कम आधा दर्जन बार भूकंप के झटके आ चुके हैं, लेकिन पहली बार है कि हालिया दिनों में 3 घंटे के अंतराल में ये 4 भूकंप के झटके आए। आपको दिखा रहे हैं कि कौन से वो इलाके हैं दिल्ली के जो कि डेंजर जोन में। दिल्ली ऐसे ही सिस्मिक जोन 4 में आती है, जो कि डेंजर जोन माना जाता है। लेकिन उनमें से ये इलाके हैं बसंत कुंज, IISBT, चांदनी चौक, लोधी रोड, प्रीत विहार, अक्षरधाम। ये वो इलाके हैं, यमुना पार के इलाके हैं। रेतीली जमीन है, गीली मिट्टी वाली जमीन है, जहां पर कई सारी इमारतें खड़ी हैं। सोचिए कि अगर भूकंप तीव्रता 6 को अगर वो पार करती है तो फिर इलाकों का क्या होगा। बाकी के जो इलाके हैं, द्वारका, घितोरनी, पीतमपुरा, हौज खास, वसंत कुंज या नगर के इलाकों की बात है। कंजेस्टेड इलाका है, पॉश इलाका है, रिहायशी इलाका है, कई सारे यहां पर रहते हैं। दिल्ली की आबादी 1.5 से लगभग 2.25 करोड़ के बीच में है और NDMA की रिसर्च बताती है कि यहाँ के जो मकान बने हैं 90% मकान ऐसे बचे हैं जो कि अगर रिक्टर स्केल पर अगर भूकंप की तीव्रता 6 से ज्यादा रही तो ये तमाम मकान जमींदोज हो जाएंगे, गिर जाएंगे, ढह जाएंगे। तो कुदरत के खौफ से सहमे दिल्ली वाले उस वक्त घरों से बाहर निकल आए जब आधी रात दिल्ली और उसके आसपास का इलाका भूकंप के तेज झटकों से कांप उठा। एक के बाद एक भूकंप के 4 झटके महसूस किए गए। एक दिन में दिल्ली में भूकंप के इतने झटके हाल के दिनों में कभी महसूस नहीं किए गए थे।